बारिश आ रही है, फुल देख सकते हो पीछे। तो आज मैंने पेड़ लगाना शुरू कर दिया, फिर आज 15 पेड़ लगाऊंगा। 15 उस दिन लगाए थे, तो अभी यहाँ पे देखो मैंने पूरे पेड़ रखे हैं यहाँ। तो यही पेड़ हैं, वो इन पेड़ों को लगाऊंगा अभी आगे जाके। तो आप देख सकते हो, थोड़ी देर बाद आपको दिखाऊंगा। यहाँ पूरा कोहरा ही कोहरा है भाई जी। यहाँ इस पेड़ 1 2 3 5 पेड़ लगा रखे हैं इन्होंने। लगाएंगे 10-15 पेड़ दोनों भाई मिलके। और हम अभी सुंदर लग रहे हैं पेड़ अभी। ये पेड़ अभी इतना सुंदर लगे तो आने वाले अगले साल तक ये बहुत ग्रीन हो जाएंगे। देखने में मजा आएगा यहाँ पे कितने। अगले साल आप देखते हो, अगले साल देखने में कितना मजा आएगा। अभी इतना मजा आया तो ये कुछ पेड़ उनके सूख गए, पर उनको उनकी आशा है